हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है फिर से यूट्यूब में हमारे में फॉर फ्रेंड ललित। तो हम आज आपको दिखाएंगे एमआई के फ़ोन में रिंगटोन कैसे लगाते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। आपको सबसे पहले सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे आकर साउंड एंड वाइब्रेशन पर ओके करना होगा। इस पर ओके करने के बाद फ़ोन रिंगटोन पर ओके करना होगा। फ़ोन रिंगटोन पर ओके करने के बाद अगर आप दो सिम यूज करते हो, दोनों पर लगाना चाहते हो तो इस सेटिंग को ऑन कर दो। अगर एक पे ही लगाना चाहते हो तो इसको ऑफ कर दो। दोस्तों मैं दोनों सिमों पर एक ही रिंगटोन लगाना चाहता हूं, तो मैं इसके लिए फ़ोन रिंगटोन पर ओके करता हूं। अगर आप ऑनलाइन करना चाहते हो तो ऑनलाइन देखो, और लोकल करना चाहते हो तो लोकल देखो। मैं लोकल देखता हूँ पहले। अगर आप रिकॉर्डर में से लगाना चाहते हो कोई रिंगटोन, रिकॉर्डर यूज करो, या फिर ऑडियो फाइल या मैनेजर फाइल मैनेजर या फिर म्यूजिक। मैं ऑडियो फाइल से यूज करता हूँ। इसमें मुझे ये बढ़िया लगा है, मस्त जवानी तेरी मुझको पागल कर रही है। इसको ओके कर दो। ये हो गया ओके। ओके यहाँ से ओके कर दो। ये हमारी रिंगटोन लग गई है। हम आपको इसको सुना के दिखाएंगे। मस्त जवानी तेरी मुझको पागल कर गई रे। इस प्रकार ये हमारी रिंगटोन लग गई है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, शेयर करो और कमेंट का जरूर करना। थैंक यू दोस्तों आज की वीडियो के लिए। गुड बाय।